दोस्तों मेरे पास ये ब्लू वाली जेली है और इसको ठूसने में बहुत मजा आता है। हाँ मेरे पास भी है और ये भी बहुत टेस्टी है, लेकिन मैं ठूसती नहीं खाती हूँ। और मेरे पास ये पिन्निक है। ये पिन्निक से क्या होगा, तेरे पास कोई जेली नहीं है बुढ़िया कहीं के। मैं अपना बदला लेकर रहूंगी तुझसे घमंडी लड़की। अब मैं बनाऊंगी जेली। मैं इस घमंडी लड़की को अपना जेली बनाकर दिखा दूंगी कि मैं भी कुछ कर सकती हूँ। दोस्तों प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और आप लोग जेली खाते हो तो कमेंट में यस भी लिख सकते हो। चलो मेरी भी जेली बनके रेडी हो गई, मस्त है ना।